हेलो दोस्तों, बहुत दिनों के बाद वीडियो बनाने छोटी सी शायरी वीडियो में तुम सबका स्वागत है। तो रात की चांदनी आप सबको सलामत रखे, परियों की आवाज आपको खुश रखे, पूरे जहां को खुश रखने वाला वो खुदा हर सब आपके सपनों को हिफाजत करे। तो ये शायरी वीडियो अगर अच्छा लगे तो इस वीडियो को एक लाइक, प्यारा सा कमेंट करके अपने दोस्तों को जरूर शेयर करना और थैंक यू।